अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही लजीज चिकन ड्रम स्टिक कढ़ाई की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। ट्राई करना तो बनता है। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए ये बेहद लजीज और आसान चिकन ड्रम स्टिक कढ़ाई बनाना स्टार्ट करते हैं। ये रेसिपी बनाने के लिए मैं 1 किलो यानी 1000 ग्राम ड्रम स्टिक का इस्तेमाल करूंगी। इन्हें मैंने धो के अच्छी तरह से खुश्क कर लिया है। चिकन ड्रम स्टिक्स को मैरिनेट करने के लिए मैं इसमें शामिल करूंगी हाफ टेबल स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, हाफ टेबल स्पून मोटा कुटा गरम मसाला, 1 टेबल स्पून विनेगर और 1 टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। इन सब मसालों को चिकन के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और चिकन ड्रम स्टिक्स को 20 मिनट तक मैरिनेट होने के लिए रख लेंगे। जब ड्रम स्टिक्स मैरिनेट हो जाएं तो इसको हमने फ्राई कर लेना है, जिसके लिए मैं पैन में ऑयल लूंगी। यहाँ पर ऑयल का इस्तेमाल कम ही करेंगे। अब इसमें हम ड्रम स्टिक रख लेंगे। सारे ड्रम स्टिक्स रख के इन्हें हम 3 से 4 मिनट तक फ्राई कर लेंगे। जब इनका गोल्डन कलर आ जाए तो साइड चेंज करके मजीद 4 मिनट तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। और दूसरी तरफ से भी अच्छा सा कलर आ जाए तो हम इन्हें निकाल लेंगे। अब एक कढ़ाई में ऑयल लेंगे और इसमें डालेंगे 2 टुकड़े दालचीनी के, 2 तेज पत्ते, 2 अदद सब्ज इलायची, 1 फूल जलवित्री का और 6 से 7 लौंग। और खड़े मसालों के साथ ही इसमें छोटे टुकड़ों में कटा हुआ प्याज शामिल करेंगे। मैंने 2 अदद दरमियाने साइज के प्याज का इस्तेमाल किया है। प्याज को सोते होने तक फ्राई कर लेंगे और इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून साबुत जीरा और प्याज को मजीद फ्राई कर लेंगे हल्का सुनहरा कलर आने तक। अब इसमें शामिल करेंगे 1 टेबलस्पून भर के अदरक और लहसुन का पेस्ट और इसे भी 30 से 40 सेकंड तक प्याज के साथ फ्राई करेंगे। अब इस स्टेज पर इसमें टमाटर का पेस्ट डालेंगे। मैं 2 अदद टमाटर का पेस्ट बनाकर इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे भी अदरक और लहसुन के साथ 2 से 3 मिनट तक भून लेंगे, इसका पानी खुश्क होने तक। अब यहाँ पर इसमें शामिल करेंगे 1 टीस्पून नमक। नमक हम ग्रेवी के हिसाब से डालेंगे, क्योंकि नमक मैंने चिकन को मैरिनेट करते वक्त भी डाला है। इसके साथ ही इसमें हाफ टेबल स्पून मोटी कुटी लाल मिर्च, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून जीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टेबल स्पून ही कश्मीरी लाल मिर्च शामिल करेंगे। अब इन सब मसालों को मसाले के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मसाले को 1 से 2 मरतबा थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छी तरह से भून लेंगे। यहाँ पर मसाला हमारा काफी अच्छा भुन चुका है। अब हम इसमें मजीद 1 कप पानी शामिल करेंगे ग्रेवी बनाने के लिए। इसको मिक्स करके इसमें जो ड्रम स्टिक्स हमने फ्राई करके रखे थे वो डाल लेंगे। इन्हें ग्रेवी के साथ मिक्स करेंगे और कवर करके मीडियम टू लो फ्लेम पर 10 से 12 मिनट तक पका लेंगे। मैं ग्रेवी थोड़ी कम ही बना रही हूँ, इसलिए मैंने बस 1 कप ही पानी डाला है। अगर आपने ज्यादा ग्रेवी बनानी है तो मजीद पानी डाल लें। 10 मिनट बाद चिकन हमारा अच्छे से गल चुका है। अब यहाँ पर इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और 2 अदद कटी हुई हरी मिर्ची शामिल कर लेंगे। तो बस जी, बहुत ही कम मसालों के साथ शानदार और चटपटी सी चिकन ड्रम स्टिक्स कढ़ाई हमारी बनकर तैयार है। इसे आप चपाती, नान या तंदूरी रोटी के साथ सर्व करें। ये बहुत ही टेस्टी और मजे की बनती है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने प्यारों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। इसी के साथ दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।